नमः शिवाय। आज का ये दिन वाकई बहुत ही पावन है, क्योंकि आज महाशिवरात्रि का शुभ अवसर है। इस पावन पर्व में यहाँ उपस्थित आप सभी शिव भक्तों का दिल से स्वागत और हार्दिक अभिनंदन है। आज इस शिवरात्रि के शुभ अवसर पर मेरे डीजे की उपस्थिति में ये माहौल और भी खास बन गया है। तो चलिए आप सभी शिव भक्तों के लिए सबसे पहले वोकल चेक करते हैं। जैसे योगी में शिव, जैसे साधु में शिव, तप और त्याग में समाया तेरा नाम रे। है मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे। हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे। बहुत बढ़िया, वोकल चेकिंग पूरी हुई। अब चलिए आप सभी शिव भक्तों के लिए एक बार भक्ति और जोश से भरा हुआ वाइब्रेशन चेक करते हैं। हर हर महादेव, हर हर महादेव। बेटा, हर कंपटीशन जीतना मैं शौक नहीं, अपनी जागीर समझता हूं। और आज भी यहां आए सभी डीजे को धुआं धुआं करके अपनी जागीर की लकीर खींचूंगा, अपनी जागीर की लकीर खींचूंगा, अपनी जागीर की लकीर खींचूंगा। Welcome everybody, this is DJ Raju, RJM Manikpur. RJM Manikpur. मेरे मन में भी शिव, मेरे मन में भी शिव, मेरे तन में भी शिव, मेरे मन में भी शिव। रोम रोम में समाया तेरा नाम रे। हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे। हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे। जैसे भस्म में शिव, जैसे चंदा में शिव, नीले अंबर में समाया तेरा नाम रे। हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे। हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे। जैसे गंगा में शिव, जैसे कैलाश में शिव, कण कण में बसाया तेरा नाम रे। हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे। हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे। जय भोलेनाथ, जय भोलेनाथ, जय भोलेनाथ, जय भोलेनाथ। Welcome everybody, this is DJ Raju, RJM Manikpur. जैसे योगी में शिव, जैसे साधु में शिव, तप और त्याग में समाया तेरा नाम रे। है मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे।
Welcome everybody, this is DJ Raju, RJM Manikpur. जैसे नाद में शिव, जैसे ओंकार में शिव, हर एक ध्वनि में समाया तेरा नाम रे। मेरे सांसों में तेरा ही नाम रे, हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे। जैसे दुख में भी शिव, जैसे यार में शिव, हर एक दशा में बसाया तेरा नाम रे। हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम रे, हाय मेरी सांसों में तेरा ही नाम Welcome everybody, this is DJ Raju, RJM Manikpur.